आज रात मैं अपने घर वालों का वेट कर रही थी कि कब वो सो जाएं। और जब मुझे ऐसा लगा कि सब लोग सो गए तो मैं गई किचन में अपनी भूख मिटाने। तो आज मैं कुछ छोटी मोटी चीज नहीं बनाने वाली थी, मैं बनाने वाली थी पिज्जा, जिसमें बर्गर सॉस तो नहीं लगेगा बल्कि मेयोनीज लगेगा। डब्बे में पिज्जा सॉस तो था ही नहीं, तो मैं एक सेकंड के लिए डर गई कि यार अब मैं क्या करूं, लेकिन थैंक गॉड मिल गया, जो कि धनिया और मिर्च के नीचे दबा हुआ था। सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट चीज, प्याज, टमाटर मुझे नहीं पसंद है तो मैंने डालने वाली थी। और जैसे मैं प्याज को चॉप करी थी, पीछे से मेरी बहन आ गई और भाई वो आते ही मुझे मारने लगी कि तुम इतनी रात को किचन में क्या कर रही हो। लेकिन मैंने उनको घूस देकर बोला कि मेरे पास एक पिज्जा बेस है, आप उससे अपना पिज्जा बना लीजिए। ये मेरा सेकंड टाइम था घर पे पिज्जा बनाने का। जो मैंने फर्स्ट टाइम बनाया था वो तो इतना भयंकर फेल हुआ था ना। और यहाँ पे मैं अपनी बहन को डरा रही थी कि पिज्जा सॉस खत्म हो